बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माजी बेकर एंड फूड पॉइंट के साथ मैं समीना परवीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी पहले वाली वीडियो बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी कोई भी वीडियो पसंद आई मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दे। आज जो हम रेसिपी बनाने जाएँ वो दही बड़े की। मैं आपको बताती हूँ जो कैसे तैयार होते हैं। सबसे पहले मैंने एक अदद आलू लिया, इसको उबाल के छोटा छोटा करके इसको काट लिया है। और साथ ही मैंने जे ली है पकौड़ियाँ, इसको भी मैंने पानी में डाल के थोड़ा सा नीम गर्म पानी में डाल के इसको भिगो के रखा था। अब निचोड़ के रखी। ये बड़े मैंने घर में बनाए, मेरी रेसिपी इसमें मौजूद है, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद मैंने जी इमली ली है, खजूर और इमली की मैंने दोनों को मिक्स करके इमली बनाई है, वो भी मेरी चैनल में मौजूद है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। ये आलू बुखारे की चटनी है और ये रायता है दही वाला, और सादा दही है और सलाद। ये मिर्च और सब्ज़ मिर्च, धनिया, पुदीना डाल के मैंने ये मिर्च तैयार की है। आइए हम बनाने की तरफ आते हैं। सबसे पहले आलू जो मैंने उबाल के ठंडे करके इसको काट के मैंने प्लेट में डाल दिए। इस तरह के आप कोई भी प्लेट ले लें, आपके घर में कोई मौजूद हो। इसके बाद मैंने ये पकौड़ियाँ इसमें डाल दी हैं। अब दही बड़े वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। थोड़ा सा आपने इसको ऐसे कर देना है, तो डाल दिए मैंने। अब मैं इसमें ये सलाद मैंने बंद गोभी, प्याज और टमाटर वो इसके ऊपर आपने डाल देने हैं। अब सबसे पहले मैं जो दही वाला रायता है वो इसके ऊपर डालूंगी। ऐसे आपने इसके ऊपर डाल देना, जितना चाहें आपने उतना यूज़ कर लेना है। अब जो इमली वाली चटनी है वो आपने इसके ऊपर डाल देनी है, 2-3 चम्मच के करीब। अब आलू बुखारे वाली चटनी है वो आपने इसके ऊपर डाल लेनी है। अब ग्रीन वाली चटनी इस जायके के मुताबिक आपने डाल लेनी है। बहुत ज़्यादा इसमें मिर्च मैंने डाली हुई है, तो अपने हिसाब से आपने इसमें डाल लेनी है। अब सादा दही जो मैंने अब आपने इसके ऊपर जो सादा दही मैंने मिक्स करके रखा था उसके ऊपर आपने डाल देना है। देखिए माशाल्लाह से स्पेशल मैंने रमज़ान के लिए तैयार किया है। इस तरह की रेसिपी से बना के मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। थोड़ा सा आपने लेमन भी उसके ऊपर छिड़क देना है। तो आप मुझे बताना कि आप लोगों के दही बड़े कैसे बने। इस तरह की रेसिपी से बनाना ज़रूर, और मेरे कमेंट बॉक्स में भी बताना। अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आई मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दे। दुआओं में मुझे याद रखना। अल्लाह हाफिज़।